मैं हूं फहद मुस्तफा। बहुत चलती है मेरी हर जगह, लेकिन घर में सिर्फ बेगम की। बस कदम रखने की देर है। कितनी दफा बोल चुके नया फ्रिज चाहिए, आ रही चाहिए बस। अपनी इज्जत अपने हाथ भाई। तो नया फ्रिज तो लेना ही पड़ेगा। 10 साल की वारंटी वाला इंस्पायर्ड फ्रिज। हाँ। सर, ये है सबसे रिलायबल फ्रिज। अपनाओ खूबसूरती। ओह, बिना बिजली के 100 घंटे चलने वाला फ्रिज। और ये सबसे ठंडा फ्रिज। हाँ। और कोई फ्रिज जगह बनाने में चैंपियन। ओह, पहली चाहत की इनोवेशन वाला फ्रिज। पहली चाहत। वैसे फ्रिज में ये तमाम खूबियां तो होनी चाहिए। तो क्या बेगम को खुश करने के लिए सारे खरीद लूं? और अगर ये सब खूबियां एक ही फ्रिज में चाहिए तो ले आए वेव्स, जो है सबसे ठंडा, जदीद इनोवेशन वाला, वाकई स्पेस का चैंपियन। 10 साल की वारंटी के साथ सबसे खूबसूरत और रिलायबल भी। तो वेव्स लाओ, घर में अपनी चलाओ। वेव्स, नाम ही काफी है।